बसमैम वरिमु ला वर्कम दोस्तों को मेरी मेरे चैनल पर खुश आमदीद वेलकम करता हूँ आज की वीडियो एक्चुअली आपको टाइटल से पता चल गया हो कि हमको लाइसेंस ओमानी लाइसेंस जिसके पास है तो उसको रिन्यू कैसे करना यानी हाउ टू तो रिन्यू ओमानी ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन इस वीडियो में आपको मैं बताऊँगा कि ऑनलाइन को ड्राइविंग लाइसेंस को ऑनलाइन कैसे तरजीद करना है आपको तो सबसे पहले मैं आपको कुछ डिटेल्स बताऊंगा कि उसके लिए आपको क्या क्या चाहिए और इसमें मैं क्या क्या डिस्कस करूंगा इस वीडियोस में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा न्यू लाइसेंस हैगस को कैसे बनाना है वो शॉर्ट बताऊंगा आपको फिर लाइसेंस को रिन्यूअल कैसे करना है उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास किसी भी जी कंट्रीज़ का लाइक सऊदी अरब यू बहरीन का है तो आपको ओमान में उसको कैसे ट्रांसफ़र करना है तो वो भी आपको थोड़ा सा शॉर्ट बता दूंगा मैं बाद में उसके बाद आपको आर की वेबसाइट जो एप्लीकेशन है वो बताऊँगा कि उसको आपने कैसे डाउनलोड करना है एक्सेस करना है वो कहाँ से करना है फिर आपको लाइसेंस कैसे अप्लाई करना है और उसके बाद हम अपने ड्राइविंग लाइसेंस को रिन्यू कैसे करें जिसका ऑलरेडी लाइसेंस है उसको हम रिन्यू कैसे करेंगे तो इनशाला आपको ये सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा तो सबसे पहले आपको फ़ीस के बारे में बता दूं कि फ़ीस क्या है अगर फॉर एग्जांपल किसी के पास लाइट लाइसेंस है प्राइवेट कार का तो उसका जो रिन्यूअल है वो ट्वेंटी ओ है जो टेन इयर्स के लिए ओमानी के लिए बट फॉर एक्सपायर फॉर नॉन ओमानी उनके लिए टू इयर्स के लिए वो बनता है जो टम्प्रेरी लाइसेंस है उसकी वो फीस है टेन ओ जो जो वन ईयर के लिए वैलिड है उसके बाद हैवी लाइसेंस जिनके पास हैवी लाइसेंस है पाकिस्तानी इंडियन जो भी हैं उनके लिए टू इयर्स के लिए वो बनता है और उसकी फीस है टेन ओ फिर टरक, ट्रक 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 के लिए लाइसेंस ट्रैक लाइसेंस जो है उसके लिए भी आपको टेन ओम आर फीस पे करना पड़ती है जो टू ईयर्स के लिए वैलिड है और नॉन ओमानी उसके बाद मोटरसाइकिल मोटरसाइकिल के लिए आपको फिफ्टीन ओमर पे करना पड़ता है जो दो टू ईयर्स के लिए वैलिड है ओमान नॉन ओमानी के लिए और ओमानी टेन इयर्स के लिए ले सकते हैं तो जो नए लोग हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लें उसके बाद आपको लाइसेंस को रिन्यू जिसके पास एग्जिस्टिंग लाइसेंस है उसको रिन्यू कैसे करना है सबसे पहले तो आपको जो है अपनी जो है ना एप्लीकेशन में अपने इसको एक्टिवेट करना है इस सर्विस को ठीक है क्योंकि तो जब तक आपके मोबाइल में जब एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल करेंगे सर्विस एक्टिवेट नहीं होगी तो आप तब तक उसको नहीं कर सकते उसके लिए आपको आर में जाना है उसके लिए आपको अपना मोबाइल नंबर उनको बताना है ये मोबाइल नंबर में रजिस्टर्ड कर दें उसके बाद आप उसको अपना कर सकते हैं एक्टिवेट लाइसेंस जो है वो जो है रिन्यू करने के लिए कुछ चीज़ें हैं कि रॉयल ओमान पुलिस इशू होना हुआ होना चाहिए उसके बाद आपन तीस दिन के अंदर इसका एक्सपायर्ड होना चाहिए यानी अगर आपका वैलिड है तो नहीं होगा उसके बाद आपको आप सल्तनत में होना चाहिए और जो भी फाइन है वो आपको पे करना चाहिए उससे पहले और आपका आई टेस्ट होना चाहिए और किसी भी अप्रूव आप उससे ऑप्टिक्स ऑप्टिक से, से, से जाके अपना आई टेस्ट करवाएँ उसको ऑनलाइन उसको अपलोड करें तो फिर ही आपका लाइसेंस रिन्यू होगा और उसके बाद आपका जो आ, लाइसेंस है वो एक्सपायर्ड हुआ होना चाहिए जब तक तो एक्सपायर्ड नहीं होगा आपका रिन्यू नहीं होगा तो सबसे पहले रिन्यूअल के लिए आपको अपनी सर्विस इलेक्ट्रॉनिक एक्टिवेट करनी पड़ेगी आप अगर आप मोबाइल से कि पी से उसको आप एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप आपके पास जो भी सिम है जो उमान में रहने वाले हैं उसको आप उसकी से सी, उस सिम को लेके जाएं उस कंपनी में सर्विस प्रोवाइडर में उसको बोलें कि मुझे ये मोबाइल पे के आई मेरे मोबाइल में एक्टिवेट कर दें उसके बाद आपको उसकी पेमेंट करनी है वो भी ऑनलाइन पेमेंट करनी हो आपको मैं बताऊँगा इस पे, वीडियो में उसके बाद आपको ये जब वो पेमेंट कर देंगे आपको रिसिप्ट मिली वो आपको संभाल के रखनी है और उसके बाद नेक्स्ट आपको किसी भी आरोपी में जाएँ और अपना लाइसेंस को प्रिंट करवा लें और ले लें उसके बाद ये है वेब इसका ऐप आप मोबाइल ऐप स्टोर में जाएं एप्पल स्टोर में जाएं कहीं भी जाएं प्ले स्टोर में जाएं ये आर ओ पी लिखेंगे आपके पास ये ऐसी एप्लीकेशन आ जाएगा आप इसको इंस्टॉल करें तो आपके पास ऐसी एप्लीकेशन का ये पूरा ऐसा लेआउट होगा तो इसी को आप डाउनलोड करें और भी होंगे लेकिन आपने इसको डाउनलोड करना है डाउनलोड होने के बाद आपका उसके लिए आपको मैंने बताया था कि आपका एक आई टेस्ट तो ज़रूरी है तो आप किसी भी आप ऑप्टिक्स जो उनका अप्रूव सेंटर्स हैं उनके पास जाएँ जो कि आपकी ये तीन ओ एम आर रे लेंगे आपसे तीन रे लेंगे और आपका वो आइटस लेंगे और फिर उसको ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे अपलोड भी कर देंगे मैं लंदन ऑप्टिक में गया था ये गोबरा में है आप इसको देख सकते हैं फोटो में तो आप भी वहाँ जा सकते हैं जो गोबरा में रहते हैं उसके बाद ये आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये इसका ऐसे फ्रंट होगा यहाँ जब आप अपना इंटर आप पासवर्ड इंटर करेंगे और अपना आईडी डी कार्ड से आप इसको लॉगिन करेंगे तो इन स्टार्ट करते हैं इसको तो सबसे पहले यह है मोबाइल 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 का आ, स्क्रीन तो सबसे पहले हम आर ओ पी की वेबसाइट में एप्लीकेशन में जाएंगे इसको ओपन करेंगे तो उसके बाद ही आपको ऐसा नज़र आएगा ठीक है उसके बाद आपको जाना लॉग इन में लॉगिन में आप दो तरीके से आप लॉगिन कर सकते हैं या मोबाइल नंबर से या सिविल नंबर से मोबाइल नंबर से मैंने आपको बोला था आपको इसकी उधर जाना पड़ेगा सर्विस uh, प्रोवाइडर्स के पास उनको बोलना है कि आप मुझे इसको एक्टिवेट कर दें तो मैं सिविल नंबर से अपना करूँगा मैंने सिविल नंबर डाला अपना उसके बाद आपको ये कोड आएगा आपका पास मोबाइल नंबर अपने आपके आईडी में जो रजिस्टर्ड होगा आपको उसके पास कोड आएगा मेरे पास ये मेरा नंबर है आपको कंफर्म करने के लिए आपसे दोबारा नंबर पूछेगा जब तक आप नंबर एग्जैक्ट नहीं डालेंगे जो आपके आईडी कार्ड के अंडर है तब तक आपके पास ओटीपी नहीं है और, और आप ओटीपी के विदाउट ओटीपी आप इंटर नहीं हो सकते उसके बाद आपको पासवर्ड देना है ये आईडी पिन कोड होता है जो आप वहाँ से लेंगे आर से आप अपने मर्जी का छः डिजिट का कोई भी आप अपना उसको डलवा लें ये है जो लॉगिन होने के बाद ये स्क्रीन आएगी आपको ये आपका सारी इन्फॉर्मेशन सिविल आईडी की पासपोर्ट की ड्राइविंग लाइसेंस की सबकी इंफॉर्मेशन आपको इधर मिल जाएगी उसके बाद आपको जाना है ये देखिए ड्राइविंग लाइसेंस इसमें आपका ओल्ड लाइसेंस की ओके okay. आपके पास यहाँ पे मिल सकती है आपको उसकी कॉपी यहाँ पे नज़र आ रही है यहाँ पे सारी डिटेल्स हैं इसकी आप देख सकते हैं उसके बाद हमको जाना है आ, लाइसेंस सर्टिफिकेट्स पे आप देखेंगे ये देखें मेरा लाइसेंस हैज़ एक्सपायर्ड फॉर न्यू फॉर न्यू प्लीज क्लिक कंटिन्यू बटन मैंने इसको क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा एक्सपायर्ड है और यहाँ पर नीचे पेमेंट भी आ रही आपको सबसे पहले तो यहाँ पर आपको आ,

पे के पे क्लिक करने के बाद आपके पास आ जाएगा यहाँ पे आप अपने कार्ड की डिटेल्स वगैरह डालेंगे जब तो आप कार्ड यूज़ करें बैंक मस्क से पे कर रहे हैं या किसी भी बैंक से पे करें तो आप यहाँ पे डालें और इसको पे करें तमाम तो डिटेल्स डालने के बाद आप वो तो पिन कोड आपका मांगेगा आपका नेम मांगेगा तो उसके बाद पे पे क्लिक करेंगे पे पे क्लिक करने के बाद वो आपको नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा जहाँ पे आपको उसकी पेमेंट होगी कि कितनी पेमेंट है क्योंकि मैं तो लाइसेंस लाइट व्हीकल के लिए रिन्यू कर रहा हूँ तो उसके लिए मेरा ट्वेंटी ओमर आर है जो जो मैं पे करूँगा ओके पे पे क्लिक करने के बाद मुझे एक आपको पास ओ टी पी आता है वो आपको ओ टी पी एंटर करना पड़ेगा ओ टी पी एंटर करने के बाद जब आप पे पे क्लिक करेंगे तो आपका ये ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल हो जाएगी तो इसके बाद आपको ये आपको एक मैसेज आएगा आपके पास कि आपका जो लाइसेंस है रिन्यूअल पेमेंट हो गई है रिन्यूड हो गए ओके तो ये है इसके बाद पेमेंट करने के बाद ये ऐसी स्क्रीन आएगी जिसके बाद आपको एक मैसेज आएगा अपने मैसेज को सेव करने और सीधा आपने आरोपी की आ, किसी भी ब्रांच में जाना है मैं तो अजैबा आजे, की ब्रांच में गया था अगर आप कहाँ भी रह रहे हैं या आपके आस पास में कोई भी है जो मान में रहते हैं आस पास जो भी है उस किसी भी आर ओ पी की ब्रांच में जाए उनको ऑफिस में जाएँ और आप जब वहाँ पर अपना अपना आई डी लाइसेंस की ओल्ड लाइसेंस देंगे तो आपको न्यू लाइसेंस विद इन थ्री टू फोर मिनट्स अगर रश नहीं है तो आपको मिल जाएगा उसके बाद आप इसको ख़त्म करें लॉगिन ख़त्म करें तो ये है सब ऑनलाइन उसके बाद जनाब मैं तो चला गया आरोपी की ब्रांच में जो आजेबा में है और ये जब आप गोबरा से जाते हैं एक्सप्रेस वे से सीधा जाएंगे, तो आपको वहाँ पे अनसब से आगे एक टर्न आता है राइट वहाँ से आप जब जाएंगे ऊपर से तो आपको सीधा ये लाइसेंस अजेबा के पुलिस ऑफिस में आपको ले जाएगा ये बहुत अच्छा है यहाँ पे कोई ट्रैफिक नहीं कोई रश नहीं होता तो आप आराम से इजीली जा सकते हैं तो मैं इन मैं इधर तक गया और मैंने विद इन यानी हार्डली टेन मिनट्स टोकन लेने के बाद यानी टेन मिनट्स के अंदर अंदर मैंने लाइसेंस अपना रिन्यूअल ओके मुझे कॉपी प्रिंट करके मुझे मिल गया तो इन उम्मीद है आपको ये मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको क्लियरली मैंने बता दिया होगा कि कैसे लाइसेंस को रिन्यू करना है और क्या पेमेंट के लिए आपको उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है तो बाकी इनशाला एक और वीडियो मैं बनाऊँगा जिसमें मैं कुछ दूसरी चीज़ें डिस्कस करूँगा कि न्यू लाइसेंस को कैसे रीन्यू करना है और उसके बाद जो जी में रहते हैं उनके लिए लाइसेंस को ट्रांसफ़र कैसे करना है क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए और कैसे हम उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं तो वो मैं इनशाला जब नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊंगा, तो उसमें इसको मैं कवर करूंगा, वो डिटेल्स आपको बस दूंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चीज़ें चाहिए वो आपको सब मैं मैं स्क्रीन पर वीडियो में मैंशन करूँगा तो उम्मीद है इंशाल्लाह आप तो वीडियो देखते रहिएगा तो इंशाल्लाह मिलते हैं कुछ देर के बाद तो ये जनाब मैं टोकन लेके बैठा वेट तो किया और तकरीबन पाँच मिनट के बाद मुझे ने कॉल किया और मुझे मिल गया तो जनाब मेरा लाइसेंस आ चुका है मैंने रिन्यू करवा चुका हूँ और बहुत ही इजी थे बहुत इजी स्टेप्स था बस ऑनलाइन आपको पेमेंट करना है और आपका आई टेस्ट होना चाहिए उसके लिए वो मैंने सब कुछ कर लिया था और ऑनलाइन पेमेंट करके मैंने सीधा मैं इनके आरोपी के ऑफिस में गया उनका ऑफ़िस बहुत लोकेशंस में जो मुझे नियर पर नीयर बाय पड़ा था वो अजैबा वाला था जो अनसब में एक्सप्रेस वे के पास था तो आप भी अगर उसके आगे पीछे रहते हैं तो आप भी उस उधर जाएँ यानी मैं सिर्फ मुझे हार्डली फ़ोर टू तो फाइव मिनट्स लगे मुझे टोकन लेने के बाद फ़ोर टू तो फाइव मिनट्स लगे तो इनशाला आप स्टेप्स फॉलो करें जो वीडियो में मैंने बोले हैं इनशाला आप कोई इस लाइसेंस इजीली मिल जाएगा आपको कोई एफर्ट नहीं करनी बस रिन्यूअल ऑनलाइन करके सीधा ऑफिस में जाएं और अपना लाइसेंस ले लें तो इन फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप मेरी वीडियो को देखिएगा इसको शेयर करें दूसरों तक तो पहुँचाएँ और कोई भी कमेंट या को जानने की जरूरत है कमेंट में मुझे बोलें तो इन आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा गया असलकम वरहि वर्का